खिड़की बंद करके गाड़ी चलाओ। क्या हुआ सर? कोई प्रॉब्लम है क्या? रणगिरी में नए आए हो क्या? हाँ सर। ठीक है सुनो, कांच बंद कर लो। कोई भी आवाज आए गाड़ी कहीं रोकना मत, चलते रहना चुपचाप, समझ गए? गाड़ी कांच बंद करके ही चलाना, आखिरी बार बोल रहा हूँ। क्या हुआ अनवर? सर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। चेक करके देखो क्या हुआ है। सर 1 मिनट देखता हूँ। हाँ अनवर